दिल्ली के एक पुराने गर्ल्स हॉस्टल में रूम नंबर 13 सालों से बंद था। कहते थे वहाँ एक लड़की रिया ने आत्महत्या की थी और हर रात वहाँ टाइपिंग की आवाज़ आती थी। नई छात्र नेहा को वही कमरा दे दिया गया। सब ने बहुत मना किया पर उसने कहा, मुझे भूतों पर भरोसा नहीं। पहली रात आधी रात को टेबल से टक टक की आवाज़ आई। नेहा ने टॉर्च जलाई पर वहाँ कोई नहीं था। बस धूल में लिखा था, इनकम्प्लीट प्रोजेक्ट रिया। अगली रात नेहा ने वही प्रोजेक्ट पूरा करने की कोशिश की। जैसे ही उसने आखिरी लाइन टाइप की, किसी ने पीछे से धीरे से कहा, अब पूरा हो गया। वो पलटी, कमरा खाली था। टेबल पर लिखा था, प्रोजेक्ट कंप्लीट बाय रिया एंड नेहा। उसके बाद रूम नंबर 13 फिर से बंद कर दिया गया, पर आज भी रात के 12 बजे वही टक टक की आवाज़ सुनाई देती है।